मैं प्रणय श्रीवास्तव अश्क आज न्यूज स्टार टीवी चैनल पर हमारे उपस्थित श्रोताओं के बीच में वर्तमान हालात पर कुछ पंक्तियां रखना चाह रहा हूं। एक तो सबसे बड़ी बात जो हमारी सभ्यता की बात है, संस्कारों की बात है। हमारा यह भारत देश जो है ऐसा देश है जहाँ पर भगवान ने भी जन्म लिया, देवों की भूमि कहलाती है। इस देश के प्रति चार पंक्तियां मैं रखना चाहूँगा। राष्ट्रवाद का कवि हूँ कि सभ्यता और संस्कारों में पला है देश मेरा, सभ्यता और संस्कारों में पला है देश मेरा, दुष्ट दुराचारों को अंजाम मत दीजिए। संस्कारों और सभ्यता और संस्कारों में पला है देश मेरा, दुष्ट दुराचारों को अंजाम मत दीजिए। और राष्ट्रभक्ति ही महाशक्ति का प्रतीक रही, राष्ट्रभक्ति ही महाशक्ति का प्रतीक रही, उसको दिखाने का दाम मत लीजिए। कि रहिए जरूर ओ हुजूर भरपूर यहाँ, कि रहिए हुजूर ओ भरपूर यहाँ, किंतु देशद्रोहियों सा काम मत कीजिए। अशफाक और हमीद हुए देश पे शहीद, अशफाक और हमीद हुए देश पे शहीद। कलाम जी का नाम बदनाम मत कीजिए, कलाम जी का नाम बदनाम मत कीजिए। और कुछ पंक्तियां मैं राष्ट्रभाषा हिंदी के लिए जो हम लोग संघर्ष कर रहे हैं, साहित्यकार कलमकार, हिंदी पर मैं कुछ पंक्तियां रखना चाह रहा हूँ गीतिका के रूप में। ये सूर तुलसी मीरा की, सूर तुलसी मीरा की पहचान बनी हिंदी, सूर तुलसी मीरा की पहचान बनी हिंदी। नानक कबीर धूमिल रस खान बनी हिंदी, नानक कबीर धूमिल रस खान बनी हिंदी। भारतेंदु की वंशज जो महावीर की पूजा है, भारतेंदु की वंशज जो महावीर की पूजा है। खड़ी बोली साहित्य का यशगान बनी हिंदी, खड़ी बोली साहित्य का यशगान बनी हिंदी। कामायनी शंकर की दिनकर की उर्वशी जो, कामायनी शंकर की दिनकर की उर्वशी जो। महादेवी की यामा, महादेवी की यामा चौहान बनी हिंदी, महादेवी की यामा चौहान बनी हिंदी। निराला का राग विराग मैथिली शरण साकेत, निराला का राग विराग मैथिली शरण साकेत। फिराक प्रदीप साहिल अनजान बनी हिंदी, फिराक प्रदीप साहिल अनजान बनी हिंदी। उसने कहा था सच जैनेन्द्र की तितली से, उसने कहा था सच जैनेन्द्र की तितली से। प्रेमचंद की कर्म भूमि, प्रेमचंद की कर्म भूमि गोदान बनी हिंदी, प्रेमचंद की कर्म भूमि गोदान बनी हिंदी। परसाई के व्यंग पढ़े या शरद के लेख रटे, परसाई के व्यंग पढ़े या शरद के लेख रटे। नागार्जुन नीरज की ये आन बनी हिंदी, नागार्जुन नीरज की ये आन बनी हिंदी। संयुक्त राष्ट्र संघ में उस महासभा के बीच, संयुक्त राष्ट्र संघ में उस महासभा के बीच। अटल और मोदी का व्याख्यान बनी हिंदी, अटल और मोदी का व्याख्यान बनी हिंदी। सुर तुलसी मीरा की पहचान बनी हिंदी। ये थी हिंदी पे कुछ पंक्तियां
जो मैं आपके बीच में रखने का प्रयास कर रहा था। और कुछ पंक्तियाँ इस देश के लिए मैं कहना चाहूँगा कि आओ तुम्हें दिखा जाए देश क्या है सीखा जाए, कि आओ तुम्हें दिखा जाए देश क्या है सीखा जाए, चेतक के नाम का गुमान होना चाहिए। और राणा महाराणा प्रताप जी का भाला कहे, कि राणा महाराणा प्रताप जी का भाला कहे, देशभक्ति का ही गुणगान होना चाहिए। कि सीमा पे डटे हैं जो शीश जो कटे हैं वो, कि सीमा पे डटे हैं जो शीश जो कटे हैं वो, एक एक शीश का भी ध्यान होना चाहिए। और खेल जो हथेलियों पे जान रखने का खेले, कि खेल जो हथेलियों पे जान रखने का खेले, भारत रत्न से ऐसों का सम्मान होना चाहिए। ये थी बात, किनका सम्मान होना चाहिए, भारत रत्न से। और जाते जाते कुछ पंक्तियाँ इस राष्ट्र पर कहना चाहूँगा कि हमारा यह देश कैसा देश है, इस पर मैं कुछ पंक्तियाँ रखना चाहूँगा। कि राम और रहीम के निराले मेरे देश ने मीरा सुर तुलसी की फसलें उगाई है। राम और रहीम के निराले मेरे देश ने मीरा सुर तुलसी की फसलें उगाई है। राम और रहीम के निराले मेरे देश ने मीरा सुर तुलसी की फसलें उगाई है। और गांधी और सुभाष के निराले मेरे देश ने अनेकता में एकता की सीख भी सिखाई है। कि राणा और शिवाजी यहाँ भगत सिंह की गूंज यहाँ, कि राणा और शिवाजी यहाँ भगत सिंह की गूंज यहाँ। और झांसी वाली रानी ने तलवार भी उठाई है। कि ऋषियों के देश ने मनीषियों के देश ने, कि ऋषियों के देश ने मनीषियों के देश ने विश्व गुरु बन के भी भूमिका निभाई है। कि ऋषियों के देश ने मनीषियों के देश ने विश्व गुरु बन के भी भूमिका निभाई है। कि जीते युद्ध 4-4, कारगिल की लड़ाई भी हमने अपने बलबूते पे लड़ी है। कि जीते युद्ध 4-4 होती सेना की जयकार, हर बार सरकार लोकतंत्र की बनाई है। कि परमाणु परीक्षण का सबूत पोखरण, परमाणु परीक्षण का सबूत पोखरण, माँ भारती की लाज सारे वीरों ने बचाई है। माँ भारती की लाज सारे वीरों ने बचाई है। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ और अगले कवि को आमंत्रित करता हूँ। मैं प्रणय श्रीवास्तव अश्क, बालाहाट से। मैं डॉक्टर C.L. चौबे, जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर के से प्रोफेसर के पद पर रिटायर हुआ और रिटायरमेंट के बाद साहित्य के क्षेत्र में प्रवेश किया है। हाल में लिखी हुई कविताओं में से आज आप सभी के सामने 2-3 कविताएं सुनाने का मन हो रहा है। आदमी का जीवन बहुत उथल पुथल भरा होता है। जवानी में सोच कुछ और होती है और जैसे जैसे उम्र ढलती है सोच में परिवर्तन होता है। पहली झलक अपने जवान समय की है। कविता का शीर्षक प्यार के वो 4 दिन याद क्यों ना आए। प्यार के वो 4 दिन, प्यार के वो 4 दिन याद क्यों ना आए। पानी के बुलबुले वे हरगिज न थे, पानी के बुलबुले वे हरगिज न थे। 2 पल उभरते फिर गायब हो जाते, 2 पल उभरते फिर गायब हो जाते। सागर किनारे गीली रेत घरौंदे बनते, सागर किनारे गीली रेत घरौंदे बनते। सीमा पर दखल किसी को क्यों भाए, सीमा पर दखल किसी को क्यों भाए। लहरें आती क्या सब कुछ मिटाती, लहरें आती क्या सब कुछ मिटाती। रातों में सपनों में फिर क्यों आ जाती, रातों में सपनों में फिर क्यों आ जाती। मन शीतल करती खुशबू फैलाती,
मन शीतल करती, खुशबू फैलाती, भूलना भी चाहो क्यों ना भुलाती, भूलना भी चाहो क्यों ना भुलाती। मजबूरियाँ थी उनकी हमारी, मजबूरियाँ थी उनकी हमारी, न वे आगे बढ़ी न हम कुछ कहे, न वे आगे बढ़ी न हम कुछ कहे, न वे बेवफा थी न हम बेवफा थे, न वे बेवफा थी न हम बेवफा थे, न वे भूल पाई न हम भूल पाए, न वे भूल पाई न हम भूल पाए। समय काल लंबा है, गरिमा में मंडित है, बच्चे हैं, पैसा है, मोहक सुगंधे हैं। समय काल लंबा है, गरिमा में मंडित है, बच्चे हैं, पैसा है, मोहक सुगंधे हैं। दूर झिलमिल दिए की किरणें दिख जाती, दूर झिलमिल दिए की किरणें दिख जाती, प्यार के उन 4 दिनों की याद भी आती, प्यार के उन 4 दिनों की याद भी आती। आखिर वो 4 दिन कैसे भुलाएं, आखिर वो 4 दिन कैसे भुलाएं, प्यार के वो 4 दिन याद क्यों ना आए, प्यार के वो 4 दिन याद क्यों ना आए। इस जीवन के शुरुआती समय के आधार पर लिखी कविता के बाद मैं माँ और बेटी इन दोनों के बीच में जो वात्सल्य, प्रेम और एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना है, एक परिवर्तनशील समय के आधार पर एक नई कविता सुनाना चाहता हूँ, जिसमें एक युवती शादी के बाद अपने ससुराल जाती है, बच्ची पैदा होती है, उसको खिलाती है और वही बच्ची फिर आगे चलकर बड़ी होकर पुनः ससुराल जाकर के अपना जीवन बसाती है। कविता का शीर्षक मैं माँ की प्यारी बिटिया, मैं माँ की प्यारी बिटिया, मैं माँ की प्यारी बिटिया, माँ की राज दुलारी, मेरा सिंहासन उनकी गोदी, बैठ भरूं किलकारी, मेरा सिंहासन उनकी गोदी, बैठ भरूं किलकारी। आंचल ओढ़े मेरी माँ छाती से चिपकाती, आंचल ओढ़े मेरी माँ छाती से चिपकाती, भूखी रह न जाऊं मैं अपना दूध पिलाती, भूखी रह न जाऊं मैं अपना दूध पिलाती। नींद न आए जब मुझको परी लोक ले जाती, नींद न आए जब मुझको परी लोक ले जाती, वहाँ पेड़ के मीठे फल परियां खूब खिलाती, वहाँ पेड़ के मीठे फल परियां खूब खिलाती। रंग बिरंगे फूल वहाँ, रंग बिरंगे फूल वहाँ, कलकल करते झरने, तितली उड़ती प्यारी प्यारी, उनके पंख सुनहरे। रंग बिरंगे फूल वहाँ, कलकल करते झरने, तितली उड़ती प्यारी प्यारी, उनके पंख सुनहरे। एक दिवस पापा लाए खूबसूरत सा झूला, एक दिवस पापा लाए खूबसूरत सा झूला, झूले में मुझको डाला सबने खूब झुलाया, झूले में मुझको डाला सबने खूब झुलाया। आता मेरा जन्म दिवस खेल खिलौने लाते, आता मेरा जन्म दिवस खेल खिलौने लाते, बचपन मस्ती में बीता संग सहेली बहने, बचपन मस्ती में बीता संग सहेली बहने। शिक्षा से संज्ञान हुआ समझी जिम्मेदारी,
शिक्षा से संज्ञान हुआ, समझी जिम्मेदारी, अपने पंखों उड़ना सीखा, हार कभी ना मानी। अपने पंखों उड़ना सीखा, हार कभी ना मानी। उम्र हुई साथी चुना, घर बजती सहनाई। उम्र हुई साथी चुना, घर बजती सहनाई। सबकी बरसें आंखें, सबकी बरसी आंखें, घर से हुई विदाई। सबकी बरसी आंखें, घर से हुई विदाई। सुभाशीष दिया सबने, माँ छाती से लिपटी। सुभाशीष दिया सबने, माँ छाती से लिपटी। जीवन पथ था आगे, बाबुल का घर भूली। जीवन पथ था आगे, बाबुल का घर भूली। साथ रहे हम दोनों, खुशियाँ ही खुशियाँ। साथ रहे हम दोनों, खुशियाँ ही खुशियाँ। मीठे मीठे सपने, रातें हुई सुनहरी। मीठे मीठे सपने, रातें हुई सुनहरी। जान सकी न मैं कैसे बीती रातें। जूही और गुलाब फूल खिले जल्दी जल्दी। बूढ़ी माँ अब याद करे, थी बिटिया भी मेरी। बूढ़ी माँ अब याद करे, थी बिटिया भी मेरी। सिंहासन खाली खाली, आँखों से झरते मोती। सिंहासन खाली खाली, आँखों से झरते मोती। माँ हूँ अब मेरी बिटिया, भरती है किलकारी। मेरी गोदी सिंहासन, अब मेरी राज दुलारी। मैं थी नन्ही प्यारी बिटिया, माँ की राज दुलारी। माँ की राज दुलारी। इस माँ और बेटी के अटूट ममता भरे संबंध के बाद एक प्रकृति से जुड़ी हुई कविता सुनाना चाहता हूँ। आजकल के माहौल में तरक्की के नाम पर बहुत कुछ बदल रहा है। सामाजिक जीवन भी बदला है और प्रकृति बहुत ज़्यादा प्रकृति में बहुत ज़्यादा विनाश हुआ है। किस प्रकार से एक प्रकृति प्रेमी प्रकृति को देखता है और अपने स्वयं में सोचता है, विचार करता है कि यदि इसी प्रकार प्रकृति का नाश होता रहा तो आगे मानव जीवन कैसे संभव होगा। कविता का शीर्षक है चिड़ा चिड़ी कहाँ गई। चिड़ा चिड़ी कहाँ गई। घर के सामने कार गैरेज है। घर के सामने कार गैरेज है। उसी पर धुले गीले कपड़े सुखाने एक लंबी डोरी बंधी है। घर के सामने कार गैरेज है। उसी पर धुले गीले कपड़े सुखाने एक लंबी डोरी बंधी है। 2 वर्ष पहले देखा था कोई चिड़ा चिड़ी डोरी के एक छोर कोने में तिनकों से घोंसला बनाने में जुटे थे। 2 वर्ष पहले देखा था कोई चिड़ा चिड़ी डोरी के एक छोर कोने में तिनकों से घोंसला बनाने जुटे थे। पहले सफलता मिलती न दिखी, पर थोड़े दिन बाद ही दिखा एक सुंदर घोंसला बन चुका था। पहले सफलता मिलती न दिखी, पर थोड़े दिन बाद ही दिखा एक सुंदर घोंसला बन चुका था। पर एक ही चिड़िया उड़ती दिखती, दूसरी कहीं नजर न आती। पर एक ही चिड़िया उड़ती दिखती, दूसरी कहीं नजर न आती। जानने की जिज्ञासा में छिपते छिपाते घोंसले के अंदर झांका। जानने की जिज्ञासा में छिपते छिपाते घोंसले के अंदर झांका।
आश्चर्य, घोंसले में 2 छोटे छोटे अंडे थे। आश्चर्य, घोंसले में 2 छोटे अंडे दिखे। घोंसले के अंदर ज़्यादातर मादा ही बैठती। घोंसले के अंदर ज़्यादातर मादा ही बैठती। शायद अंडों को सेती, शायद अंडों को सेती। 8-10 दिनों बाद अंडों से चूजे निकल आए। 8-10 दिनों बाद अंडों से चूजे निकल आए थे। चिड़ा चिड़ी चोंचों से दाना पकड़ लाते। छोटी छोटी चोंचों में दाना चुगाते। छोटी छोटी चोंचों में दाना चुगाते। कुछ दिन बाद चूजों के पंख निकल आए। दोनों ने मिलकर उन्हें उड़ना सिखाया। कुछ दिन बाद चूजों के पंख निकल आए। दोनों ने मिलकर उन्हें उड़ना सिखाया। कुछ ही दिनों बाद लगा घोंसला खाली था। चिड़ियों के बच्चे गए थे जाने कहाँ। शायद हो गए थे फुर्र। बहुत दिनों से इंतज़ार करता हूँ, चिड़ियाएँ आए बनाए घोंसले। कोई चिड़िया ना आती, बनाती न घोंसले। साधारण गौरैया भी न दिखती अंगना। ऐसा क्यों हो रहा? क्या कोई दोषी? कहीं हम तो नहीं? हम ही तो नहीं? हाँ, हम ही तो हैं, कोई और नहीं। हम ही हैं दोषी और कोई नहीं। इस प्रकार प्रकृति में जो असामान्य परिवर्तन आ रहा है, उसकी सुरक्षा हमें सभी को मिलकर अवश्य करनी चाहिए। अन्यथा वह दिन दूर नहीं जब हमें रहने के लिए स्थान न होगा, कोई प्राकृतिक स्थिति जीवित न होगी। पापा की डांटें। पतंगों के मौसम में कितनी पतंगे। हाथों से मज्जा बना उनको उड़ाते। पेंच लड़ाते ढील दे पतंगे काटते। कटी पतंगों के पीछे लूटने भागते। बरसाती मौसम, वर्षा रुक जाती। सामने गलियों में जलधारा बहती। कागज की नाव बना उनको तैराते। दूर तक कुछ तैरे, कुछ बीच डूब जाती। ठंडी में मुँह हाथ अंगीठी में तापते। रात होती भाई बहन रजाई छिप जाते। आपस में भाई बहन खूब झगड़ते। पुचकारती माँ सब झगड़े भूल जाते। गर्मियों में छत आंगन बाहर बरामदे। लोटों में पानी भर बौछारें करते। आंगन में गौरैयों के झुंड। खाने के दाने फेंक उनको चुगाते। अपना कोई उठता, किसी की मृत्यु हो जाती तो अपना कोई उठता, सारा परिवार रोता। हम भी रोते, कुछ समझ न पाते। गए जमाने की
वे खुशनुमा यादें, गए जमाने की वो खुशनुमा यादें, अपनापन मस्ती चाहते मोहब्बतें, अपनापन मस्ती चाहते मोहब्बतें, रूठना मचलना अटखेली शरारतें, रूठना मचलना अटखेली शरारतें, बचपन के दोस्त संगी साथी अब कहाँ, बचपन के दोस्त संगी साथी अब कहाँ, सरकारी स्कूलों में सब साथ पढ़ते, सरकारी स्कूलों में सब साथ पढ़ते, टाट पट्टी पर बैठते, टाट पट्टी पर बैठते, न ड्रेस न जूते न बस्ते, न ड्रेस न जूते न बस्ते, दादा दादी पोतों में घनिष्ठता भारी, दादा दादी पोतों में घनिष्ठता भारी, माता पिता की झिड़कने, माता पिता की झिड़कने मनोहारे प्यारी, माता पिता की झिड़कने मनोहारे प्यारी, बदली अब पीढ़ी रहन सहन बदले, बदली अब पीढ़ी रहन सहन बदले, तब के खेल अब न बच्चों को भाते, तब के खेल अब न बच्चों को भाते, अब चिप्स नूडल्स मैगी पिज्जा, अब चिप्स नूडल्स मैगी पिज्जा, घर हो या बाहर बस मोबाइल चलते, घर हो या बाहर बस मोबाइल चलते, पीठ भारी बसते, पीठ भारी बसते, कैसे गलभैया डाले, पीठ भारी बसते, कैसे गलभैया डाले, ट्यूशन का चक्कर कब खेलें कब कूदे, ट्यूशन का चक्कर कब खेलें कब कूदे, पापा की डांट नहीं माँ की न फटकारें, पापा की डांट नहीं माँ की न फटकारें, इतना मिले होमवर्क कर कर के हारे, इतना मिले होमवर्क कर कर के हारे, औरों की फिक्र कहाँ सौहार्द छूटा, औरों की फिक्र कहाँ सौहार्द छूटा, बदली पीढ़ी ने क्या बचपन को लूटा, बदली पीढ़ी ने क्या बचपन को लूटा, फिर सोचता हूँ बचपन सभी का, फिर सोचता हूँ बचपन सभी का, कल था हमारा अब इनका कल और किसी का, कल था हमारा अब इनका कल और किसी का, अंतर देखूं बचपन में शायद ये ठीक नहीं, अंतर देखूं बचपन में शायद ये ठीक नहीं, प्यारा है बचपन चाहे हो जिस किसी का, प्यारा है बचपन चाहे हो जिस किसी का, बचपन की यादें जब किसी को आए, बचपन की यादें जब किसी को आए, खुशियाँ भरे मन में जब जब वे आए, खुशियाँ भरे मन में जब जब वे आए। इस कविता के बाद आप सभी का आभार मानते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।